तो जो ये अभ्यास नो प्रश्न निम्नलिखित मुद्दों के संदर्भ में चार पांच वाक्य बोलिए जेमा मरुभूमि रेगिस्तान जिस प्रदेश में दूर दूर तक रेत ही रेत दिखाई देती है उसे मरुभूमि या रेगिस्तान कहते हैं मरुभूमि में वर्षा बहुत कम या बिल्कुल नहीं होती यहाँ पानी के लिए दूर दूर तक पटकना पड़ता है कहीं कहीं ऐसे स्थान होते हैं जहां भूमि में पानी निकलता है ऐसे स्थानों को मरु उद्यान कहते हैं मरुभूमि के लोग प्रायः ऊंट पर प्रवास करते हैं इसीलिए ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है बीजू से कच्छ के तीन बड़े शहर तो पहलू से मांडवी भूज और मुद्रा ये कच्छ के तीन बड़े शहर है मांडवी अत्यंत सुंदर बंदरगाह है यह बड़ा प्राचीन नगर है यहाँ राजमहल पवन चकिया तथा समुद्र तट दर्शनीय है भूज वैभवशाली नगर है यहाँ आईना महल प्राग महल हिल गार्डन स्वामीनारायण मंदिर हमीरसर तालाब भुजिया पहाड़ आदि दर्शनीय स्थान है मुद्रा में अनेक उद्योगों का विकास हुआ है यहाँ कई प्राचीन इमारतें हैं प्रश्न कच्छ में स्थित धार्मिक स्थल तो भद्रेश्वर नारायण सरोवर लखपत तथा हाजीपीर ये कच्छ के मुख्य धार्मिक स्थल है भद्रेश्वर प्राचीन जैन धाम है यहाँ संगमरमर से बना 2500 वर्ष भूकंप से खंडित हो गया था। अब आधुनिक ढंग से उसका किया जा रहा है नारायण सरोवर पौराणिक धार्मिक स्थान है यह रामायण काल का माना जाता है लखपत में सिखों का गुरुद्वारा है हाजीपीर मुसलमानों का पवित्र स्थान है चौथे से कच्छ के ऐतिहासिक स्थल तो के उत्तर में धोलाबीरा एक ऐतिहासिक स्थल है यहाँ भारत की अति प्राचीन मोहनजोदड़ो संस्कृति के अवशेष पाए जाते हैं लखपत गुरु नानक की स्मृति से जुड़ा प्राचीन स्थल है किसी समय यह एक समृद्ध नगर था यहाँ का किला ऐतिहासिक याद दिलाता है प्रश्न नंबर बीजो से निम्नलिखित प्रश्नों के लिए उत्तर दीजिए आप अपनी पाठशाला में से किसी यात्रा पर गए हो तो उसका वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। पिछले वर्ष दीपावली की छुट्टियों में हमारी पाठशाला की तरह तरफ से माउंट आबू के प्रवास का आयोजन किया गया था प्रवास में 45 विद्यार्थी और तीन शिक्षक थे आबू रोड तक की यात्रा हमने ट्रेन से की आबू रोड में माउंट आबू जाने के लिए हम राजस्थान परिवहन निगम की बस से सवार हुए दूर से आबू पर्वत दिखाई दिया बस का मार्ग धुआंधार था घुमावदार था बस की गति भी बहुत धीमी थी दोनों ओर भयानक खाइया थी लेकिन हरियाली और ठंडे पवन के झोंके सुख दे रहे थे। बहुत ऊंचाई पार करने के बाद हमारी बस रघुनाथ मंदिर के पास खड़ी हो गई इस समय सुबह के दस बज रहे थे उस समय वहां बड़ी चहल पहल थी सड़कों पर मेटाडोर जीपे और कारें दौड़ रही थी जगह जगह टूरिस्ट गाइड सेंट्रो होटलों और यात्री आवासों से साइन बोर्ड लगे हुए थे हम पहले से ही आ, आरक्षित एक लॉज में उतरे। दो कमरे थे जिनमें आधुनिक सभी सुविधाएं थी भोजन और विश्राम के बाद हम ऐतिहासिक देलवाड़ा मंदिर देखने गए वहां की कला देखकर हम दंग रह गए देवरानी जेठानी मंदिर सचमुच बहुत सुंदर है उनकी नक्सी नकासी और शिल्प की बारीकी देखने लायक है आपने की हुई किसी यात्रा का वर्णन करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए तो मजा मित्र पत्र लखेलो चौदह सदगुरु सोसाय भक्ति नगर अहमदाबाद नवम्बर दो हजार तेरा प्रिय मित्र आरुषि सप्रेम नमस्कार आज सुबह की ही तुम्हारा पत्र मिला यह जानकर बहुत खुशी हुई कि तुम्हारी माता जी अब पूरी तरह स्वस्थ हो गई है हम दस दिन पहले कश्मीर दर्शन के लिए गए थे दो दिन पहले ही वहां से लौटे हैं पहले हम नैनीताल गए थे उसके बारे में जैसा सुना था वैसा ही पाया उसकी परिक्रमा करने में सचमुच बड़ा मजा आया हम नैना देवी के दर्शन करने गए देवी की सुंदर मूर्ति ऐसी लगी जैसे सभी अभी बोल उठेगी फिर हम श्रीनगर गए सच मुझ सुंदर नगर है हमने सारा नगर घूमकर देखा देखा झील की सुंदरता ने हमारा मन मोह लिया उसमें हमने शिकारे में बैठकर जल विहार का आनंद लिया उल्लर और मानस बल जिले भी हमें बहुत अच्छी लगी लेकिन वे दल का मुकाबला तो नहीं कर सकती श्रीनगर और के बीच केसर की क्यारियों से आ रही खुशबू ने हमें मदमस्त कर दिया शालीमार और निशाद बाग में घूमते हुए हमने स्वर्ग के नंदन वन में घूमने के जैसा आनंद पाया मैंने वहां के कई स्थानों के फोटो लिए कुछ फोटो तुम्हें भेज रहा हूँ शेष मिलने पर तुम्हारा मित्र आलोक प्रश्न नंबर त्रन दिए गए शब्द मिले ऐसी पहलिया निर्माण कीजिए दिए गए शब्द मिले ऐसी पहलिया तो यहाँ पहलू से सितारा आकाश में रहता हूँ रात भर चमकता हूँ दिन में छिप जाता हूँ सूर्यास्त होने के बाद फिर निकल जाता हूँ चमचम चमकता हूँ रहता हूँ मौन प्यारे बच्चों बताओ मैं हूँ कौन जो ये हाथी गणपति जैसा मुंह है मेरा काया खूब विशाल सबसे बड़ा जानवर हूँ मैं मस्त है मेरी चाल चिराग ने बात करियो तो मेरे रहने पर अंधेरे की नहीं चल पाती मेरे दो साथी है तेल और बाती पाठशाला ज्ञान का मंदिर हूँ सरस्वती का घर हूँ आओगे यदि मेरे पास पाओगे विद्या का प्रकाश हाँ मित्रों स्वाध्याय प्रश्न पहला दिए गए शब्दों को शब्द कोश के क्रम में लिखिए तो पहला अभिवादन अभ्यास प्रगति महकना विनय सायर संग्राम संध्या और हमदर्द प्रश्न बे इस पाठ में आए प्र, प्रासकीय शब्दों की सूची बनाकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए प्रांस वाला जो हो ये अधीक्षक में थाने में आकर जाकर प्रशासन अंदर जो एवा हो सॉरी तो एम से अधीक्षक में थाने में जाकर अधीक्षक से मिला प्रभाग फिल्म प्रभाग आज बंद था वरिष्ठ वे यहाँ वरिष्ठ अभियंता है कनिष्ठ कनिष्ठ अधिकारी योग्य व्यक्ति है सचिव मंत्री ने अपने सचिव को बुलाया प्रश्न नंबर त्रन नीचे दिए गए विशेषणों का वाक्य में प्रयोग कीजिए दयावान तो राजा बहुत दयावान था मूल्यवान तो समय सबसे मूल्यवान वस्तु है कृपालु संत कृपालु होते हैं थोड़ा सा दाल में थोड़ा सा नमक ज्यादा है अच्छा मोहन एक अच्छा लड़का है सुंदर उद्यान में सुंदर फूल खिले हैं प्रिय गुलाब मेरा प्रिय फूल है प्रश्न नंबर चार छिषद का हिंदी में अनुवाद कीजिए तो सरस मजा हिरण नदी पश्चिम बाजुए सूरज दादा विदाई ले रहा था तो एम सरस मजा ना अपने हिंदी में ट्रांसलेशन करवा हिरण नदी के पश्चिम की तरफ सूरज दादा विदाई ले रहे थे संध्या के समय पक्षियों की टोलियाँ अपने घोंसलों की ओर उड़ रही थी भैंसों का झुंड और गायों का समूह अपने मालिक के घर की तरफ लौट रहा था इस समय रिमझिम रिमझिम वर्षा शुरू हो गई और असह्य गर्मी की पीड़ा से मुक्ति का आनंद ले रहे थे केवल मनुष्य ही नहीं पशु पक्षी और जीव जंतु भी शांति का अनुभव करने लगे प्रश्न नंबर 5 है अपूर्ण कहानी पूर्ण कीजिए एक गांव था उस गांव में एक गरीब किसान रहता था उसके दो बेटे थे बड़े का नाम रामू छोटे का नाम तो एक गांव था एमनी अंदर एक गरीब किसान रहता था उनके दो बेटे थे रामू और दूसरे का नाम लखन था रामू को खेलकूद का शौक था उसे निशानेबाजी में भी बहुत रुचि थी बड़ा होकर वह भारतीय सेना में भर्ती हो गया छोटे बेटे लखन को खेतीबाड़ी का शौक था उसने खेती की जिम्मेदारी संभाली और एक समृद्ध किसान बन गया भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ रामू ने बड़ी बहादुरी दिखाई उसने दुश्मनों के छक्के छुड़ा दिए लड़ाई खत्म होने पर सरकार ने उसे वीर वीर चक्र पद प्रदान किया सेना में उसे ऊंचा पद दिया गया अब किसान बहुत खुश है उसके दोनों बेटों ने जय जवान जय किसान का नारा सार्थक कर दिया है तो मित्रों तो संपूर्ण संपूर्ण स्वाध्याय सोल्यूशन थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग फरीशू नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में त्या सुधी आज जय हिंद जय भारत